बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किचन विद राबिया में खुश आमदीद। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन का सालन, जिसके लिए हमें ज़रूरत होगा चिकन, 4 अदद टमाटर, 3 अदद प्याज, लहसुन, गार्निश के लिए धनिया और हरी मिर्चें, 3 टेबलस्पून दही, ऑयल हस्बे ज़रूरत, हल्दी 1 टीस्पून, नमक 1 टेबलस्पून, लाल मिर्चें 1 टेबलस्पून, सूखा धनिया 1 टीस्पून, गरम मसाला 1/2 टीस्पून आखिर में डालने के लिए। प्याज हो चुका है, टमाटर काट लेते हैं। मोटा मोटा काट ली क्योंकि मुझे इसे ब्लेंड करना है। टमाटर हमारे कट चुके हैं, लहसुन छील लेते हैं और काट लेते हैं। लहसुन हमारा छीला जा चुका है, इसे हम ऐसे काट लेंगे 4 पीस में। आप सोच रहे होंगे कि मैंने लहसुन को कटा नहीं है, चॉप नहीं किया, तो यही इसकी खास बात है। और मैं आज आपको बताऊंगी कि अक्सर खानों में लहसुन की स्मेल आती है। आज हमारे कोरमे में लहसुन की स्मेल बिल्कुल ना आए, उसका तरीका मैं बताऊंगी। तो कटिंग हमारी हो चुकी है, चलते हैं बनाने की तरफ। फ्लेम ऑन कर लेते हैं, ऑयल डाल देते हैं। मुझे ऑयल ज़्यादा पसंद है कोरमे में, तो मैंने ज़्यादा डाला है। जी, तो जिन लोगों को शिकायत रहती है कि उनके सालन में से लहसुन की खुशबू आ रही है, तो वो ये करेंगे कि प्याज के साथ ही लहसुन को भी फ्राई करेंगे, तो इंशाल्लाह उनके खाने से कभी भी स्मेल नहीं आएगी। चलें तो फ्राई कर लेते हैं। चलें, ब्लेंडिंग के लिए हम डाल लेते हैं। मैं सब चीज़ों को हैंड ब्लेंड से करूँगी। प्याज डाल दिया, टमाटर डाल लेते हैं, दही को डाल देते हैं और मिर्चें डाल देते हैं। हमारा चिकन फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें अपना ब्लेंड हुआ मसाला डाल लेते हैं। साथ ही अपना ये वाला मसाला डाल और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेते हैं और इसकी भुनाई कर लेते हैं। चलें, तो हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम अपने चिकन को देख लेते हैं। 20 मिनट हो चुके हैं। अब हम देखते हैं कि हमारा सालन तैयार है। जी, हमारा सालन तैयार हो चुका है। अब हम इसमें गरम मसाला और धनिया डाल देंगे और 1 मिनट के लिए ढक्कन देके रख देंगे ताकि हमारा ऑयल ऊपर आ जाए। 1 मिनट हो चुका है, ऑयल हमारा आ चुका है ऊपर और देखें कितना खूबसूरत लग रहा है। अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं, बाउल में निकाल लेते हैं।